सीजन के साथ सिर्फ हवा नहीं बदलती, साथ में आते हैं इन्फेक्शंस, थकान और कफ कोल्ड के नए झंझट। रोजाना की इम्यूनिटी वीक हो जाए, ना तो काम में मन लगता है, ना ही नींद सही से आती है, और एंटीबायोटिक्स के साइड इफेक्ट्स एक नया स्ट्रगल। आयुर्वेद कहता है शरीर को करो डिटॉक्स, इम्यूनिटी को करो नेचुरली बूस्ट। इंग्रेडिएंट्स जैसे गिलोय, पपाया लीफ, हल्दी और व्हीट ग्रास बॉडी के डिफेंस सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। इसीलिए जीनासी को लेकर आया है विशहर सिरप, एक आयुर्वेदिक टॉनिक जो करे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग, डिटॉक्सिफाई करे आपकी बॉडी को, रिलीफ दे थ्रोट और कफ जैसे इश्यूज में। ये हर्बल ब्लेंड सपोर्ट करता है डाइजेशन, नींद और ओवरऑल वेलनेस में। बस रोजाना 5 से 10 ml दिन में 2 बार। अब सीजनल हेल्थ प्रॉब्लम्स को नो एंट्री और इम्यूनिटी को करो फुल सपोर्ट। अपनाओ विशहर सिरप, सेफ, इफेक्टिव और नेचुरल। अभी ऑर्डर करो।